Hello friends, welcome to EduKool. Today we are going to read a chapter from Class 6 NCERT English book. The name of the chapter is A Tale of Two Birds. There once lived a bird and her two newborn babies in a forest. They had a nest in a tall, shady tree, and there the mother bird took care of her little ones day and night. एक समय की बात है, एक जंगल में एक मदर बर्ड अपने टू न्यू बॉर्न बेबीज़ के साथ रहती थी और उनका जो नेस्ट था वो एक टॉल शेडी ट्री में था और मदर बर्ड अपने न्यू बॉर्न बेबीज़ का दिन रात ख्याल रखती थी। वन डे देयर वॉज अ बिग स्टॉर्म। तो एक दिन क्या हुआ, एक दिन जंगल में बहुत बड़ा तूफान आया। There was thunder, lightning and rain and the wind blew down many trees. Friends, वो जो तूफ़ान था वो बहुत ही भयंकर था। उस तूफ़ान में थंडर भी हुआ, लाइटनिंग भी हुई, बिजली भी कड़की और बारिश भी हुई। और वो तूफ़ान इतना तेज था कि आंधी की वजह से बहुत सारे जो ट्रीज़ थे जंगल में वो नीचे गिर गए। The tall tree in which the birds lived also came down. A big heavy branch hit the nest and killed the bird. अब तूफ़ान की वजह से वो जो टॉल ट्री था जिसमें बर्ड्स रहती थी वो भी नीचे आ गया, वो भी नीचे गिर गया और एक बड़ी सी हैवी सी ब्रांच आकर नेस्ट से टकराई जिसकी वजह से मदर बर्ड की डेथ हो गई। Fortunately for the baby birds, the strong wind blew them away to the other side of the forest. लेकिन वो जो बेबी बर्ड्स थे उनकी किस्मत अच्छी थी क्योंकि एक स्ट्रॉन्ग विंड आई और वो उन्हें उड़ाकर फॉरेस्ट के दूसरी साइड ले गई। One of them came down near a cave where a gang of robbers lived. The other landed outside a rishis ashram a little distance away. आंधी की वजह से वो दोनों बेबी बर्ड्स एक दूसरे से अलग हो गए। उनमें से एक तो एक गुफा के पास आकर, एक केव के पास आकर गिरी जिसके अंदर गैंग ऑफ रॉबर्स रहते थे, यानी कि डाकुओं की टोली रहती थी। और जो दूसरी बर्ड थी वो एक ऋषि के आश्रम के पास आके गिरी जो उस गुफा से थोड़ी सी ही दूर पर था। Days passed and the baby birds became big birds. ऐसे ही दिन निकलते चले गए और वो जो बेबी बर्ड्स थे अब वो बड़े हो गए और बड़े बर्ड्स बन गए। One day the king of the country came to the forest to hunt. एक दिन उस देश का जो राजा था वो जंगल में आया शिकार करने के लिए। He saw a deer and rode after it. और उस राजा ने जैसे ही एक डियर को देखा तो वो उसके पीछे पीछे वो चल दिया अपने घोड़े पर। It ran deep into the forest followed by the king. अब वो जो डियर था वो जंगल के अंदर बहुत अंदर घुस गया और जो राजा था वो भी उसके पीछे पीछे चल दिया। Soon the king lost his way and didn't know where he was. अब हुआ क्या, राजा अपना रास्ता भूल गया और उसे ये नहीं पता था कि वो अब इस वक्त कहाँ पर है। He rode on for a long time till he came to the other side of the forest. तो वो जो राजा था अब वो रास्ता ढूंढने के लिए अपने घोड़े के ऊपर राइड करता रहा काफ़ी देर तक और फिर वो ऐसे ही फॉरेस्ट के दूसरी साइड पर आ गया। Very tired by now, he got off his horse and sat down under a tree that stood near a cave. अब अपने घोड़े पर काफ़ी देर तक सवारी करने की वजह से वो जो राजा था वो थक गया था तो वो अपने हॉर्स के ऊपर से उतरा और एक ट्री जो किसी केव के पास था उसके नीचे जाकर बैठ गया। Suddenly he heard a voice cry out, "Quick, hurry up! There is someone under the tree. Come and take his jewels and his horse. Hurry or else he will slip away." अचानक से राजा ने एक आवाज़ सुनी और वो जो आवाज़ थी वो क्या कह रही थी, क्विक हरी अप, जल्दी करो, देयर इज़ समवन अंडर द ट्री, पेड़ के नीचे कोई है, आओ और जल्दी से इसके ज्वेल्स और इसका घोड़ा ले लो, जल्दी करो अदरवाइज़ ये यहाँ से भाग जाएगा। द किंग वॉज अमेज्ड। अब इस आवाज़ को सुनकर जो राजा था वो अमेज्ड रह गया, शॉक्ड रह गया। He looked up and saw a big brown bird on the tree under which he was sitting. अब जब राजा ने ऊपर देखा तो उसने पाया कि वो जिस ट्री के नीचे बैठा हुआ था उस ट्री की एक ब्रांच पर एक बड़ी सी ब्राउन बर्ड बैठी हुई थी। He also heard faint noises issuing from the cave. और राजा ने ये भी सुना कि वो जो गुफा थी उसमें से हल्की हल्की आवाज़ें आ रही थी।
He quickly got onto his horse and rode away as fast as he could. जैसे ही राजा ने इन नॉइसेस को सुना, उसने एकदम से अपने घोड़े के ऊपर रोड किया और वो जितनी तेज, जितनी स्पीड में अपने घोड़े को भगा सकता था, वो उसे उतनी स्पीड में भगाकर वहाँ से बचकर निकल गया. Soon he came to a clearing which looked like an ashram. जल्दी ही राजा एक आश्रम के पास आ गया. It was the ऋषि's आश्रम. वो ऋषि का आश्रम था. The king tied his horse to a tree and sat down in his shade. राजा ने अपने हॉर्स को एक ट्री से बांध दिया और उस ट्री की शेड में बैठ गया. Suddenly he heard a gentle voice announce. अचानक से राजा ने एक जेंटल वॉइस सुनी और वो जो आवाज़ थी वो क्या कह रही थी? वेलकम टू द आश्रम सर, आपका आश्रम में स्वागत है. प्लीज़ गो इनसाइड एंड रेस्ट. आप अंदर जाइए और आराम करिए. द ऋषि विल बी बैक सून. जो ऋषि हैं वो जल्दी ही वापस आ जाएंगे. देयर इज़ सम कोल्ड वाटर इन द पॉट. और वहाँ पर एक पॉट है जिसके अंदर ठंडा पानी है. प्लीज़ मेक योर सेल्फ कम्फर्टेबल. तब तक आप आराम करिए. द किंग लुक्ड अप एंड सॉ अ बिग ब्राउन बर्ड इन द ट्री. अब राजा ने जब ऊपर देखा तो उसने पाया कि उस ट्री के ऊपर भी एक बड़ी सी ब्राउन बर्ड बैठी हुई थी. He was amazed. This one looks like the other bird outside the cave, he said to himself loudly. अब ये देखकर जो राजा था वो फिर से अमेज्ड रह गया, वो फिर से शॉक्ड रह गया और उसने अपने आप से बहुत ही लाउडली बोला कि ये जो बर्ड है ये बिल्कुल उसी बर्ड जैसी नज़र आती है जो उस केव के पास थी. You are right, sir, answered the bird. तो इस बात को सुनकर उस बर्ड ने कहा कि आप सही हैं सर. He is my brother, but he has made friends with robbers. वो मेरा ही भाई है लेकिन उसने दोस्ती रॉबर्स के साथ कर ली है. He now talks as they do. और अब वो बिल्कुल उनके जैसे ही बातें करता है. He doesn't talk to me anymore. अब वो मुझसे बिल्कुल भी बातें नहीं करता. Just then the ऋषि entered the आश्रम. उसी वक्त जो ऋषि थे वो आश्रम के अंदर एंटर हुए. Welcome sir, he said to the king. Please come inside and make yourself at home. You look tired. Rest for a while, then you can share my food. अब ऋषि ने राजा से कहा, वेलकम सर, आपका स्वागत है. प्लीज़ कम इनसाइड. आप अंदर आइए एंड मेक योर सेल्फ एट होम. और इसे अपना घर ही समझिए. यू लुक टायर्ड. आप बहुत थके हुए नज़र आ रहे हैं. थोड़ी देर के लिए आराम कर लीजिए और उसके बाद आप मेरा खाना शेयर कर सकते हैं. द किंग टोल्ड द ऋषि द स्टोरी ऑफ द टू बर्ड्स एंड हाउ ईच हैड बिहेव्ड सो डिफरेंटली दो दे लुक्ड सो अलाइक. द फॉरेस्ट इज़ फुल ऑफ सरप्राइजेस, ही सेड. फिर राजा ने ऋषि को उन दोनों बर्ड्स की कहानी सुनाई कि वो जो दोनों बर्ड्स थी वो देखने में बिल्कुल एक जैसी थी लेकिन उन दोनों ने बिल्कुल ही डिफरेंटली बिहेव करा. दैट मीन्स राजा को ये बात समझ में नहीं आ रही थी कि वो जो दोनों बर्ड्स हैं वो दोनों देखने में तो बिल्कुल एक जैसे थी लेकिन तब भी उनके बिहेवियर में इतना ज़मीन आसमान का अंतर था. राजा ने ऋषि से फिर आगे कहा कि ये जो आपका फॉरेस्ट है ये तो फुल है सरप्राइजेस से. द होली मैन स्माइल्ड एंड सेड. राजा की बात सुनकर वो जो ऋषि थे उन्होंने सिर्फ हल्का सा स्माइल किया और कहा, आफ्टर ऑल वन इज़ नोन बाय द कंपनी वन कीप्स. ऋषि ने कहा कि ये कहा जाता है ना कि अ पर्सन इज़ नोन बाय द कंपनी ही कीप्स. यानी कि एक इंसान जैसी संगति में रहता है वो वैसा ही हो जाता है. दैट बर्ड हैज़ ऑलवेज हर्ड द टॉक ऑफ रॉबर्ट्स. आपने जो केव के बाहर जो बर्ड देखी उसने हमेशा केवल रॉबर्ट्स की ही बातें सुनी थी. ही इमिटेट्स देम एंड टॉक्स अबाउट रॉबिंग पीपल. इसलिए वो उनको इमिटेट करता है, वो उन रॉबर्ट्स को कॉपी करता है, उन्हें इमिटेट करता है और इसलिए हमेशा केवल लोगों को लूटने की ही बातें करता है, लोगों को रॉब करने की ही बातें करता है. दिस वन हैज़ रिपीटेड वॉट ही हैज़ ऑलवेज हर्ड. लेकिन मेरे आश्रम के बाहर ये जो बर्ड है इसने वही बोला जो ये हमेशा सुनता रहता है. ही वेलकम्स पीपल टू द आश्रम. और इसलिए ये लोगों का स्वागत करता है आश्रम में. नाउ कम इनसाइड एंड रेस्ट. आई विल टेल यू मोर अबाउट दिस प्लेस एंड दीज बर्ड्स. अब आप प्लीज़ अंदर आइए और थोड़ा आराम करिए. फिर मैं आपको और बताऊंगा इस जगह के बारे में और इन बर्ड्स के बारे में.
Therefore friends, the moral of the story is कि हमें बहुत ही केयरफुली अपने फ्रेंड्स को चूज़ करना चाहिए, बिकॉज एक इंसान जैसी कंपनी में रहता है, जैसी संगति में रहता है, वो बिल्कुल वैसा ही बन जाता है। फ्रेंड्स, विद दिस आपका चैप्टर यहीं पर कंप्लीट होता है। प्लीज़ डू राइट मी इन द कमेंट सेक्शन कि आपको ये चैप्टर कैसा लगा। दैट्स ऑल फॉर टुडे। बाय बाय।